अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, क्या हाल है? ठीक हो भैनों भराओ? सब खरीत जनाब जी। जनाब तकी अज कणक शनक कटाई करने लगे वे, ते बंदे शंदे लाए वे, कणक कटाई शटाई करने लगे वे जी। सुबह ने लाए थे जी जनाब तकी कि कणक शनक कटाई की ने। इत्थे कम चलना दराटी नाल जी। अस्सलाम लाला, क्या हाल है? ठीक हो? और सुनाओ खरीत है? ठीक ठाक। केड़े इलाके ने हो? जिला खानेवाल दे। अच्छा, क्या नाम है सुना? गुलाम मुस्तफा। अच्छा माशाअल्लाह माशा। तो कितने का अरसा होया जरा आए हो इधर? सानू बड़ा अरसा हो गया, 2005 दे आए हुए हैं। अच्छा 2005 आए हो? हाँ। अच्छा अच्छा, मजदूरी करने तो आए हो इधर? जी मजदूरी करने। अच्छा माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशा। तकी नो जी मजदूरी करने दे आए न पाकिस्तान मीपर साढ़े जे आए न जिधर मजदूरी करने दे। एक लाला ये लगे है जी। ये लाला सूला जाना लगे जी, सूला पंड चाहिए ला जाना। लाला लगे दराटी ने कटाई करना लगे जी। देखो लाला बनना लगे गड्डियां जी, हथा नाल बनना फोड़ फोड़ी जी लाला तकी नो जी। हाँ जी जनाब, लाला केड़े इलाके ने हो? जंग दे जी जंग। चंग दे? हाँ जी। क्या नाम सुना जी? मोहम्मद जिशान। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कितना अर्सा इधर आए हो? हो गए 2 एक महीने। 2 महीने? हाँ जी। अच्छा माश। कणक शनक कटाई करने हो? हाँ जी। चलो माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह, कटाई करो हाँ जी। तो कोई जी दराटी ने कटाई करने लगे हुए जी। इतना साड़ी दराटी चलनी, इतना मशीना शशीना तो चलियां कोई नहीं, दराटी ने कम चलना लगे जी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। ये सारी कटाई की यानी सवेरा की सारी कटाई जी। तक नीले पट्ठे जी। पार कणक कटाई हुई भी है, पार गड्डियां शड्डियां बद्धियां जी।
ਮੁਰਗੀ ਨਹੀਂ ਥੱਲੋਂ ਅੰਡੇ ਕੱਢਣੇ ਜਨਾਬ, ਥੱਲੇ ਬੈਠੀਆਂ ਮੁਰਗੀਆਂ 3 ਜੀ।